ऑलराइट गाइस, ये NS आया था, भैया लोग आए थे। सबसे पहले ये रहा भैया का गिफ्ट। इसमें लगाए हम अलार्म सिस्टम। जैसे मैं ये लॉक दबाऊंगा गाड़ी लॉक हो जाती है। कोई भी अगर गाड़ी छेड़छाड़ करेगा तो ये ऐसा अलार्म बजना ऑन हो जाएगा, इससे कंट्रोल होगा, इससे ऑफ भी हो जाता है। ये सेल्फ बटन है, 2 बार ऐसे दबाएंगे गाड़ी स्टार्ट हो गई है। देखो एक्सीलेटर लेके सुना देता हूँ, ये गाड़ी स्टार्ट हो गई है और यही बटन से बंद भी हो जाएगा, ये ऑफ हो गया। तो ऐसे अलार्म सिस्टम के लिए आप मॉन्स्टर मशीन विजिट करें आप।